Hello children, how are you? Hope you are healthy and fine. Today I am discussing your worksheet number 119. This is your English worksheet unit 4. The poem name is Once I Saw a Little Bird. ये जो आपकी वर्कशीट है ये आपकी इंग्लिश की वर्कशीट है 119 और ये आपकी बुक मैरीगोल्ड में जो यूनिट 4 है यानी कि जो पोएम दी गई है वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड, एक बार मैंने एक छोटी चिड़िया देखी, उससे ली गई है। तो ये आपको करनी है स्टार्ट। उससे पहले आपको आपकी क्लास, आपका सेक्शन लिखना है, ABCD जो भी है आपका सेक्शन, आपको आपका नाम और आपकी टीचर का नाम लिखना है और आज की डेट लिखनी जो है 27 नवंबर 2021 और फिर आपको आपकी जो वर्कशीट है ये स्टार्ट कर देनी है। सो लेट्स स्टार्ट दिस वर्कशीट। लेट अस रिसाइट द पोएम फ्रॉम आवर टेक्स्ट बुक वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड विद द हेल्प ऑफ सम मोर पिक्चर्स। ठीक है, हम ये पहले पोएम रीड करते हैं और ये फिर पिक्चर्स को रीड करेंगे। वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड कम होप होप होप, I cried, little bird, will you stop, stop, stop? And was going to the window to say, how do you do? But she shook his little tail and far away he flew. मतलब इस पोएम का मीनिंग है, एक बार मैंने एक छोटी सी चिड़िया देखी, वो अपने मेरे पास मेरी जो विंडो है उस पर आकर कूद रही थी और मैं ज़ोर से चिल्लाया, लिटिल बर्ड, छोटी सी चिड़िया, और मैं उसको चाहता था कि वो रुक जाए। मैंने उसे कहा रुको रुको रुको। मैं विंडो के पास गया उससे पूछने कि कैसे हो, बट उसने अपनी पूंछ उठाई और वहाँ से बहुत दूर उड़ गई। ठीक है, सो नाउ दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन। रीड द गिवन वर्ड्स। फर्स्ट इज स्टॉप, मतलब रुकना, विंडो खिड़की, बर्ड चिड़िया, होप मतलब होता है कूदना। स्टॉप रुकना, विंडो खिड़की, बर्ड चिड़िया, होप कूदना। ओके, सो लेट्स स्टार्ट नेक्स्ट क्वेश्चन। Let us answer the questions given below by choosing the correct option. आपको नीचे जो क्वेश्चंस दिए गए उसका करेक्ट ऑप्शन चुनकर आंसर देने हैं। अ चाइल्ड सॉ अ डैश, तो चाइल्ड ने क्या देखा था? पिग, ट्री, विंडो या बर्ड, यानी इसने सुअर, पेड़, खिड़की या चिड़िया क्या देखी थी? करेक्ट, बर्ड। द चाइल्ड वांटेड टू बर्ड टू डैश, बच्चा चिड़िया को क्या करना चाहता था? सोप, शोप, डांस, स्टॉप और ईट, वो से स्टॉप करना चाहता है। हाउ मैनी बर्ड्स आर देयर इन द पोएम, पोएम में कितनी बर्ड्स बताई गई हैं? यहाँ पर बोला गया अ लिटिल बर्ड, तो 1, आ का मीनिंग यहाँ पर एक होता है। द बर्ड फ्लू डैश, तो चिड़िया क्या थी, कहाँ उड़ गई? अवे, यानी बहुत दूर। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 3 है, ड्रॉ योर फेवरेट बर्ड इन योर नोटबुक एंड कलर इट। आपका जो भी मनपसंद पक्षी है उसको ड्रॉ करके उसे कलर करना है आपको। ठीक है, आपको जो भी अच्छा लगता है आप हेल्प ले सकते हैं अपने मम्मा पापा की या बड़े भाई बहन की और उसे ड्रॉ करेंगे। ठीक है, सो आई होप दिस वर्कशीट यूजफुल फॉर यू। इफ़ इट इज़ यूजफुल फॉर यू, प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, शेयर इट एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।